आज मैं आपके साथ एक बहुत मज़ेदार समस्या पर बात कर रही हूँ। वो है स्नोरिंग यानी खर्राटा। इस शब्द से सभी परिचित होंगे क्योंकि इस समस्या का हम अक्सर सामना करते रहते हैं। आपको याद होगा जब आप ट्रेन में सफ़र करते हैं और रात में जब आपको नींद आ रही हो, उस वक्त कोई स्नोरिंग की आवाज़ कान में पड़े तो क्या आप सो पाएंगे? नहीं सो पाएंगे ना। और हम पूरी रात करवट बदलते रहते हैं, मगर स्नोरिंग करने वाले के ऊपर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वो आराम से सोता रहता है। और ऐसे ही घर में भी अगर किसी के संग स्नोरिंग की समस्या है तो सभी उस व्यक्ति से दूर सोने की कोशिश करते हैं ताकि हम रात भर चैन की नींद सो सकें। ऐसा नहीं है जो स्नोरिंग कर रहा है, खर्राटे ले रहा है, तो उसके संग में थोड़ी समस्या तो है क्योंकि वो ऑक्सीजन की आपूर्ति पूरी नहीं हो पाती है। सांस यहाँ से टकरा के जो जा रही है, जब गले की बॉल से सांस टकरा के जाती है तो ये आवाज़ निकलती है। अब ये क्यों निकलती है? इसका एक कारण है बढ़ती उम्र का प्रभाव। जैसे जैसे उम्र बड़ी होती है तो वहाँ की मांसपेशियाँ संकुचित होती हैं। कई इन्फेक्शन के कारण भी संकुचित हो जाती हैं। जो लोग अल्कोहल लेते हैं उनके साथ भी ये समस्या है। स्मोकिंग करने वालों के साथ भी ये समस्या है, या वहाँ कफ जमा हो तो भी ये स्नोरिंग का कारण बन सकता है। अब समस्या का कारण तो जान लिया कि कुछ ऐसा नहीं है खास, लेकिन हाँ, जो स्नोरिंग कर रहा है, मैंने बोला, उसको सुनने वाला ज़्यादा परेशान है। और हमें भी नहीं अच्छा लगता है कि भाई हम स्नोरिंग करें, कोई हमारी वजह से परेशान हो, जबकि इसका बहुत सरल उपचार है योग के अंदर। अब मैं आपको बताऊं कि आपको करना क्या है। हालांकि गले की मांसपेशियों के लिए आप पीछे मुड़ने वाले सभी आसन इसमें लाभदायक हैं। खास करके तो उष्ट्रासन कर सकते हैं, मत्स्यासन कर सकते हैं, लेकिन मैं आज आपको, ये तो आपको पता ही है कैसे किया जाता है, मैं आपको बहुत सरल सरल 3 चीज़ें बता रही हूँ कि जिन्हें करके भी आप इस समस्या से मतलब मुक्त हो सकते हैं। पहला है नेक रोटेशन, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। सांस भरें, सांस छोड़ें, क्लॉकवाइज 5 टाइम्स, एंटी क्लॉकवाइज 5 टाइम्स। मैं कम कर रही हूँ, आपको 5-5 बार करना है। देखा पहला अभ्यास कितना सरल है। इसका अभ्यास तो कहीं भी कर सकते हैं, खाना खाने के बाद भी कर सकते हैं। तो एक अभ्यास तो ये रहा। दूसरा है सिंहासन। सिंहासन में जब हम गले से जो आवाज़ निकालते हैं सांस भरने के बाद, तो वो आवाज़ गले की मांसपेशियों के ऊपर टकरा के जाती है, जिससे वहाँ का रक्त संचार बढ़ता है और धीरे धीरे रोज के अभ्यास से वो जगह ठीक हो जाती है। अब आपको क्या करना है, हालांकि पद्मासन में भी इसका अभ्यास होता है, वज्रासन में भी होता है। मैं अभी वज्रासन में बैठी हूँ। वज्रासन में बैठ करके दोनों हाथों को आगे ऐसे टिका देंगे, घुटनों के बगल में रख दिया और हमने सांस भरते हुए हमको शेर की तरह गरजना है। आप चाहे आवाज़ जोर की निकालें चाहे धीमी निकालें, जो भी निकालेंगे वो गले की वॉल को टच करके आएगी ताकि एक खर्राटे जैसा स्वर आएगा। या जोर की आवाज़ निकालेंगे तो ऐसे ही आएगी। ये आपको 3 बार करना है। सांस भरेंगे, जीभ को पूरी खींच के बाहर निकालेंगे, जितनी भी आप निकाल सकते हैं मैक्सिमम जीभ को बाहर निकाल के लटका दें।
अब जो आवाज़ निकालेंगे वो गले, क्योंकि सांस तो भर चुके हैं, अब सांस छोड़ना है आपको। तो जीभ को बाहर निकालने के बाद सांस को गले की वॉल को टच करके जब आप निकालेंगे तो वहाँ पर एक घर्षण होगा आवाज़ का, जिससे कि वहाँ रक्त का संचार बढ़ेगा। तो मैंने 2 अभ्यास बता दिए। तीसरा ये भी बहुत सरल है, ये है उज्जाई प्राणायाम। क्योंकि मैंने बोला इसमें केवल गले की मांसपेशियों पर ही आपको प्रभाव डालना है, तो उज्जाई प्राणायाम का भी जो प्रभाव है वो गले की मांसपेशियों पर ही है। इसमें आपको सांस भरने के बाद खर्राटे जैसा स्वर निकालना है। खर्राटे जैसा स्वर तभी निकलेगा जब आप यहाँ की मांसपेशियों, जो मतलब आप सांस छोड़ रहे हैं, वो गला संकुचित होगा, तो उससे टकरा के जो साउंड आएगी उससे आप देखेंगे कि आपके धीरे धीरे खर्राटे आने बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, शर्तियाँ ठीक हो जाएंगे। अब आपको क्या करना है, आप पद्मासन में बैठे, वज्रासन में बैठे या सुखासन में बैठे, कुर्सी पर बैठे, कहीं भी बैठे, बस पीठ सीधी रखनी है आपको। और इसमें आप ज्ञान मुद्रा बनाए, और नहीं, वैसे तो मैं बताऊँ इसके लिए मुद्रा चाहिए, मिडिल फिंगर को ऐसे दबाना है। ये मिडिल फिंगर यानी जो आपकी स्काई की है, ये आपके यहाँ के रोगों के लिए बहुत अच्छी, गले के रोगों के लिए। तो इसको अंगूठे से दबा लेंगे, यहाँ रख लेंगे। अब आप उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। उज्जाई प्राणायाम में मालूम है क्या करना है, आपको जीभ को तालू में पीछे गर्दन की वहाँ पर मोड़ लेना है, ऐसे मोड़ के पीछे ले जाएंगे जीभ को। और जब सांस भर लेंगे नाक से, तो जो आवाज़ निकालेंगे उसके लिए गले के अंदर की मांस को संकुचित कर लेंगे। उसके बाद जब सांस छोड़ेंगे तो ये गले की वॉल को टच करके आएगी, जिससे ये आवाज़ आएगी खर्राटे जैसे। यानी हमने हर अभ्यास में गले की मांसपेशियों को ही प्रभावित किया है। जब यहाँ की मांसपेशियाँ इन अभ्यासों से पूरी तरह से ठीक हो जाएंगी तो खर्राटे आना बिल्कुल बंद हो जाएंगे, क्योंकि मैंने कई लोगों का खर्राटा इसी इन अभ्यासों से ठीक किया है। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा, कितनी साधारण से उपाय है, और इन उपायों को अपनाकर खर्राटे जैसी समस्या, अगर आप भी ऐसा करते हैं तो आपका भी खर्राटा ठीक होगा, और अपने घर के मेंबर को बताएं, उनका भी ठीक होगा, और ऐसी समस्याओं से आपको दो चार नहीं होना पड़ेगा। मैं आशा करती हूँ मेरा आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। नमस्कार, धन्यवाद। मेरे वीडियो के बेल को आप ज़रूर दबाएंगे, बेल आइकॉन को, ताकि आपको मेरे वीडियो फटाफट मिल जाए।